मौका था भाजपा प्रदेश की कार्य समिति की बैठक का। जी हां, वही बैठक जिसमें सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता। और इसी बैठक में एक एक करके बीजेपी के बड़े नेता बारी बारी से पार्टी को लेकर ज्ञान दे रहे थे कि तभी कैमरामैन ने सोचा कि एक बार सबकी तस्वीर एक साथ ली जाए, सबके चेहरे दिखाए जाएं। तो देखिए क्या पाया। मंच पर बैठे नेता मानो नींद की आगोश में जाने वाले हैं, सबकी बैटरी डाउन लग रही है। वहीं पिछली कतार में बैठे केंद्रीय राज्य मंत्री कौशल किशोर गहरी निद्रा में चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, जिसकी तस्वीरें खूब वायरल हो रही हैं। खैर, उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ बीजेपी की सरकार बनने के बाद भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश की पहली कार्य समिति की बैठक का उद्घाटन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया। लेकिन बैठक में केंद्रीय राज्य मंत्री कौशल किशोर की गहरी निद्रा वाली तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं और लोग इस वीडियो को शेयर कर खूब मजे ले रहे हैं। देखिए पूरा वीडियो।